हाँ जी सत श्री अकाल जी, स्वागत है तुहाडा अपने यूट्यूब चैनल पंज आफ स्टडी दे विच। सो हाजिर हाँ तुहाडे लई अपनी अज की मैथेमैटिक्स की क्लास लैके। अज की यह अपनी सत्तवीं क्लास हैगी, इस तो पहले 6 क्लासा अपनी मैथ दी हो चुकी ने। सो जेकर पहली बार तुसी अपने चैनल दे नाल जुड़ रहे हो तो तुसी पिछलियां क्लासा भी जरूर देख लेने का। इस तो पहले जिहड़ियां 6 क्लासा होईयां ने उन्हां दी प्लेलिस्ट बन चुकी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच तुहानू उसका प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, तो तुसी सारियां क्लासा नू लाइन वाइज देख सकते हो। ठीक है, तो देखो यह जिहड़ी अपनी क्लास हैगी पंजाब पुलिस 2022 ग्राम सेवक पी एस पी सी एल का लाइनमैन कलर्क हो गया, पी पी एस सी के सारे एग्जाम हो गए, बैंक का हो गया, ठीक है, कोऑपरेटिव का, तो उस तो बाद होर जिहड़े भी एग्जाम दे विच तुहानू मैथ आउंदा हैगा, ठीक है, मैथ सब्जेक्ट होंदा हैगा सारे पेपरां दे वास्ते। यह अपनी क्लास तुसी ने जरूर देख लेनी हैगी, इस दे विच्चों ही तुहानू मटीरियल मिलेगा, तो बिल्कुल फ्री बैच हैगा यह, इसकी कोई भी फीस नहीं हैगी। तो मैथ दा आपने यह स्टार्ट कर दिता हैगा, इस तो बिना होर सब्जेक्ट भी आप एक एक करके स्टार्ट कर देवांगे। सो जेकर पहली बार जुड़ रहे हो तो चैनल नूं हुणे सबसक्राइब कर लो, इस तरह तुहानू बैच फ्री बैच अपने चैनल दे उत्ते मिलते रहेंगे। इस तो बिना आपने मैथ दा पंजाब जीके दा ते रीजनिंग दा एक बैच आपने तैयार ਕੀਤਾ ਹੋਇਆਗਾ ਪਹਿਲਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਲੇਲਿਸਟ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲੈਣੇਗਾ ਤੁਸੀਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵੱਲ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ। ਸੱਤਵਾਂ ਦਿਨ ਹੈਗਾ ਸਿੰਪਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦਾ, ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਚੌਥਾ ਦਿਨ ਹੈਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 3 ਨੰਬਰ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਸੀਗੀਆਂ, ਤਾਂ ਕਿਊਬ ਐਂਡ ਕਿਊਬ ਰੂਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ ਹੋਏਗੀ ਆਪਣੀ ਇਹ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਕੁਅਰ ਐਂਡ ਸਕੁਅਰ ਰੂਟ ਦੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਕਿਊਬ ਐਂਡ ਕਿਊਬ ਰੂਟ ਹੋਏਗਾ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਊਬ ਰੂਟ, ਕਿਊਬ ਅਤੇ ਕਿਊਬ ਰੂਟ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈਗਾ। ਕਿਊਬ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਕਣ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੇਖੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਅੱਖਰ ਦੀ ਘਾਤ 3 ਹੋਵੇ, ਜਿਵੇਂ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋਮਵਾਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸਕੁਅਰ ਵਾਲਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਵਰਗ ਵਾਲਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ 2 ਦੀ ਘਾਤ 2 ਸੀਗਾ, ਤਾਂ 2 ਨੂੰ 2 ਗੁਣਾ 2 ਲਿਖਦੇ ਸੀਗੇ ਆਪਾਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਾਂ 4 ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ। ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਿਊਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਘਣ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ 2 ਦੀ ਘਾਤ ਦੀ 2 ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਘਾਤ 3 ਹੋਏਗਾ, ਬਸ ਇਹੀ ਫਰਕ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖੋ 2 ਵਾਰ ਲਿਖਦੇ ਸੀਗੇ 2 ਨੂੰ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਘਾਤ 3 ਹੈ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਵਾਰ ਲਿਖਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਗੁਣਾ ਕਰਕੇ 2 ਦੁਣੀ 4 ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ 4 2 ਦੁਣੀ 4 4 ਦੁਣੀ 8, ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ 8 ਹੋਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ 2 ਦੀ ਸਕੁਅਰ, 2 ਦੀ ਘਾਤ 3 ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ 2 ਦੀ ਸਕੁਅਰ ਗੁਣਾ 2, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਦੇਖੋ ਇੰਟੂ 2 ਕਰ ਲਓ, ਚਲੋ ਮਤਲਬ ਕਿ ਦੇਖੋ 2 ਦੀ ਘਾਤ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨੇ 2 ਕਰ ਲਿਆ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ 4 ਹੋ ਗਿਆ, 4 ਗੁਣਾ 2 ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਆਹ ਵਾਲੇ 2 ਸੀਗੇ ਇਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਸੀਗਾ, ਆਹ 4 ਆਪਾਂ ਨੇ ਲਿਖ ਲਿਆ ਇੱਥੇ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਆਹ ਵਾਲਾ 2 ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਲਿਖ ਲਿਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗਾ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਇਸਦੇ ਤਰੀਕੇ ਹੋਣਗੇ, ਫਾਰਮੂਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਹੀ ਲਓਗੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਸੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਇਸ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ 20 ਤੱਕ ਲਗਭਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕੁਅਰ ਯਾਦ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਵਰਗ ਯਾਦ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਟੇਬਲ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, 20 ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੇਬਲ ਯਾਦ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, 20 ਤੱਕ ਸਕੁਅਰ ਯਾਦ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, 20 ਤੱਕ ਹੀ ਕਿਊਬ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਣੇ ਨੇਗੇ ਤੁਸੀਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਦੇਖੋ 10 ਤੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਾਂ 10 ਹੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂਗੇ, 1 ਦੀ ਕਿਊਬ, ਦੇਖੋ 1 ਦੀ ਕਿਊਬ ਮਤਲਬ ਕਿ 1 ਦੀ ਘਾਤ ਜੇਕਰ 3 ਹੋਵੇ ਤਾਂ 1 ਨੂੰ 3 ਵਾਰ ਲਿਖ ਲੈਣੇਗਾ, 3 ਦੀ ਜਦੋਂ ਗੁਣਾ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਵੀ 1 ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ 2 ਦੀ ਕਿਊਬ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਹਟਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੰਨ ਲਓ 3 ਦੀ ਕਿਊਬ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, 3 ਦੀ ਘਾਤ 3 ਹੈਗਾ, ਤਾਂ 3 ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ 3 ਵਾਰ ਲਿਖ ਲੈਣੇਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। 3 ਦੀ 3 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕੀਤੀ 9, 9 ਦੀ 3 ਨਾਲ ਕੀਤੀ 27, ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਸਦਾ ਆਨਸਰ 27 ਆ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਇਸ ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਹੈਗਾ, 3 ਦੀ ਸਕੁਅਰ, ਠੀਕ ਹੈ, 3 ਦੀ ਸਕੁਅਰ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਉਹ ਸੀਗਾ 9, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿ 1 ਘਾਤ ਹੋਰ ਜੋੜੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਗੁਣਾ ਫਿਰ 3 ਨਾਲ ਫਿਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, 9 ਤੀ 27 ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨੇ 10 ਤੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਯਾਦ ਕਰ ਹੀ ਲੈਣੇ ਨੇਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕੁਅਰਾਂ ਵੀ ਹੋਣਗੀਆਂ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਊਬ ਵਾਲੇ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਫਾਈਲ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਦੇਖੋ 1 ਦੀ ਕਿਊਬ 1 ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, 2 ਦੀ ਕਿਊਬ 8, 3 ਦੀ ਕਿਊਬ 27, 4 ਦੀ ਕਿਊਬ 64, 5 ਦੀ ਕਿਊਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਆਪਣੀ 125, 6 ਦੀ ਕਿਊਬ 216, 7 ਦੀ ਕਿਊਬ 343, 8 ਦੀ ਕਿਊਬ 512, 9 ਦੀ ਕਿਊਬ 729, 10 ਦੀ ਕਿਊਬ 1000। ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਦੇਖੋ 1000 ਤੱਕ ਤਾਂ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰ ਹੀ ਲੈਣੀ ਹੈਗੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 20 ਤੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣੇ ਹੀ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਪੀਡ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕੋ।
ज़्यादातर 20 तक दियाँ देखने को मिल ही जांदियां नेगियां कॉमन। ठीक है, जेकर याद होएगा तो आप देखो एकदम सवाल सॉल्व कर सकते हैं। तो देखो उस तो बाद स्टेटमेंट की हैगा अपने 12 का क्यूब पता करना है। तो इसका तरीका की है असल, जिहड़ा इसका असल तरीका है कितों ट्रिका बन दियां नेगियां, तो वह फार्मूले तो ही बनेगा यह सब। ठीक है, तो तुहानू दस दिंदे कि किहड़ा फार्मूला हुंदा है, उस तो आप ट्रिक वाल जावांगे। पहला तुहानू दस दईए कि फार्मूला की हुंदा है, ए प्लस बी इहदी घात 3, जिहड़े आपां ए बी वाले फार्मूले करदे सीगे, ए दी घात 3 जोड़ बी दी घात 3 जोड़ 3 ए दी घात 2 बी जोड़ 3 ए बी दी घात 2, इत्थे बी हैगा। तो हुण देखो जिहड़ा 12 सीगा 12 नूं आपां ने तोड़ के लिख लैणा है 10 जोड़ 2, 10 ते 2 12 हुंदा है, तो ए दी घात आपां ने 3 लिख लिया एक बार। ठीक है, 3 लिख लिया, तो जिथे जिथे ए हैगा ए 10 बन गया अपने कोल, बी बन गया 2। ठीक है, तो इत्थे ए दी घात 3 मतलब कि 10 दी घात जेकर आपां 3 करिए तां अपने कोल देखो किन्ना आ जाएगा, 10 दी घात 3 करांगे तां अपने कोल 1000 आ जाएगा। ठीक है, बी किन्ना हैगा 2 है, 2 दी घात 3 करांगे तां अपने कोल 8 आ जाएगा। उस तरह जोड़ पा के 3 नूं इस तरह लिख लो ब्रैकेट दे विच, ए दी घात 2 मतलब कि ए किन्ना हैगा 10, 10 दी घात जेकर आपां 2 करिए तां अपने कोल आ जाएगा 100। ठीक है, गुणा दे विच हैगा देखो बी, बी किन्ना हैगा अपने कोल, बी 2 हैगा, 2 दे नाल गुणा कर दो इसकी, 2 दे नाल जदों गुणा कीती ए हो गया 200, आ गुणा दे विच 3 पिया मतलब कि 200 दी 3 दे नाल जदों आपां ने गुणा कीती तां अपना इत्थे बन जाएगा 600। ठीक है, तो इहदे विच इन्हां नूं चलो एक बार आपां तिन्नां नूं जोड़ ही लैंदे हैंगे। ठीक है, स्पेस अपनी बच जाएगी, ए बन गया तो अपने इस दे विच 600 होर जोड़ देने हैगा, तो इत्थे 6 बन जाएगा अपने कोल, तो इसनों आपां साफ कर ही देने हैंगे। उस तो बाद देखो जिहड़ा अपने कोल बच गया सॉल्व करन वाला, इन्ना का 3 गुणा ए किन्ना हैगा अपने कोल 10, बी बी दी घात 2 कर दो, बी दी घात 2 का मतलब हुंदा हैगा अपना 4, बी मतलब 2 हैगा देखो, 2 दी घात 2 करिया 4 तो 40 हो गया। ठीक है, तो इस दी गुणा होर कर लो अपने कोल 3 ए, तो बी दी घात 2 4 मतलब कि अपने कोल इत्थे बन गया 120। ठीक है, 10 दी 4 नाल कीती 40, 40 ती तो 120 अपने इत्थे लिख लिया। हुण इन्हां दा जोड़ कर देने हैगा, 8 आ गया अपने कोल, 2 आ गया, 6 ते 1 7 आ गया तो 1 आ गया मतलब कि 1728 अपना आंसर आ गया। असल दे विच इह फार्मूला सीगा जिहड़ा कि आपां अलजबरे दे विच आपां करदे आए हैंगे जो कि, ठीक है, ए बी सी वाला, तो यह अपना फार्मूला सीगा। उस तो बाद जिहड़ा अपना ट्रिक होएगी इस तो ही ट्रिक बनती हुंदी है, तो या फिर देखो अपने कोल होर की तरीका हुंदा है कि आपने किस तरह सॉल्व करना हुंदा है, तो स्केयर तो देखो तुहानू याद ही हुंदी हैगी हरेक, जिवें कि आपां पहलां कर ही चुके हां तां तुसीं ने स्केयरां तां याद कर ही लईआं होणगीआं। ठीक है, स्केयर कढ़ भी सकते हैं आपां, ठीक है, जेकर आपां ने किसी ईजी तरीके दे नाल सिख्या होया है, मतलब कि 12 दी स्केयर सीगे 144। ठीक है, उस दी 12 दे नाल गुणा करनी है, जां फिर 3 वारी 12 नूं गुणा कर सकते हैं, आपां 12 दी 12 नाल गुणा कीती 144 आ गया, 144 दी फिर 12 दे नाल गुणा कर लेनी हैगी, 8 आ जाएगा, इत्थे भी 8 आ जाएगा, इत्थे 2 आ जाएगा, फिर 4, फिर 4 आ जाएगा, फिर 1 आ जाएगा, 8 8 ते 4 12 2 लग गया, उपर 7 1728 देखो उही आंसर आ गया। जां तां तुसीं गुणा करके कर सकते हो, तो जां फिर जिहड़ा कि तरीका तुहानूं ए बी सी वाला दस्सिया वह कर सकते हो, दो तरीके। तो उस तो बाद जिहड़ा अपना तीजा तरीका होएगा वह होएगी ट्रिक, ट्रिक भी इस तो ही एक बार ये फार्मूले तो ही बनी हुंदी हैगी, तां तुसीं ने समझ लैणा है। देखो एक दी क्यूब जिवें कि आपां पिछले क्लास दे विच जदों स्केयर कीते सीगे तां स्केयर कीती सीगी, हुण आपां क्यूब कढ रहे हां तां क्यूब कढांगे, तां एक दी क्यूब 1 आ गई अपने कोल। हुण 2 दी क्यूब कढो, 2 दी क्यूब हुंदी हैगी अपने कोल 8, इस तरह लिख लैणी हैगी। तां हुण विचकार इत्थे जगह छड देणी हैगी आपां ने, छड्डी जगह। हुण देखो आह वाले दो अक्खर जिहड़ा 12 दे विच हैगा, 12 पहले अक्षर की स्केयर कर दो, गुणा करो उसकी दूजे अक्षर नाल, एक दी स्केयर 1, एक दी गुणा 2 नाल कीती 2, तां इत्थे 2 लिख दो, इत्थे 2 लिख दिता आपने। उस तो बाद इसे अक्षर तो एक अक्षर होर बना लेने गा, एक नूं इसे तरह लिखो, हुण दूजे की स्केयर कर दो, तां एक दी गुणा 2 की स्केयर कीती जदों 4, एक दी 4 नाल गुणा कीती तां इत्थे 4 आ गया अपने कोल,
तो इतने हूँ चार लिख देने गा। ठीक है, तो देखो इतों तक अपना इन्ना सवाल हो गया। उस तो बाद आपने की करने गा, ए वाले जिहड़े दो अक्षर ने इन्हां दोनों का डबल करके लिख देने गा। इत्थे आ गया चार, इत्थे आ गया अठ, तो हुण आपने इन्हां दा जोड़ कर देने गा। आ वाला अक्षर इत्थे खाली छड्ड देने गा, अठ इसे तरह लिख लिया आपने। ठीक है, अठ लिख लिया, उस तो बाद अठ ते चार बारह, बारह लिख लिया इसे तरह। उस तो बाद चार ते दो छे लिख लिया, तो एक लिख लिया, ये चीज़ लिख ली। उस तो बाद देखो सोलवेशन की करनी हैगी आपने, तो इत्थे आपां एक बार इस दे विच लाइन लगा लेनी हैगी। ये पहला अक्षर सीगा, ये दूजा सीगा, ये तीजा सीगा, इन्हां नूं अलग अलग ही लिख लो। तो हुण जोड़ के एक अक्षर नूं, पहले अक्षर यूनिट डिजिट नूं अठ नूं इसे तरह आपां ने लिख लिया। बारह का आपां ने दो रख लिया, अपने कोल दो रख लिया, तो जिहड़ा आह एक बचा सीगा उसनूं हासिल भेजता इत्थे, मतलब कि छे दे विच जोड़ता, छे दे विच जोड़ता, तो यह कितना बन गया सत्त, तो एक अपने कोल इस तरह आ गया 1728 अपना यह इसका आंसर आ गया, जो आप 12 की क्यूब पता करांगे। ठीक है, जे तो समझ आ गया तो ठीक है, नहीं फिर अगली एग्जाम्पल जो आप कढ़ांगे उस दे विच तुहानू यह समझ आ जाएगा। तो अगले सवाल के वल वधदे आं। तरीके देखो, पहला ए बी सी वाले नाल कर सकते हो इसनूं, उस तो बाद स्केयर होंगी हैगी जी इसकी, उसकी फिर 13 के नाल गुणा करके कर सकते हो, या फिर इसनूं 3 बारी गुणा कर सकते हो, जिमें भी कर सकते हो। तो या फिर आप चलते हैं ट्रिक के वल, एक दी क्यूब की एक आ गया अपने कोल। ठीक है, एक दी क्यूब की एक, तीन दी क्यूब की अपने कोल आ गया 27। ठीक है, उस तो बाद एक दी स्केयर मतलब एक, तीन गुणा तीन, तो अपने कोल इत्थे आ गया 3। उस तो बाद एक नूं गुणा की तीन दी स्केयर नाल, ठीक है, एक दी गुणा की तीन दी स्केयर, तो देखो अपने उस सवाल किया तीन ए दी दो बी जोड़ तीन ए बी दी दो, वह इस तरह ही है, आप एक दी स्केयर तो दूजे दे नाल गुणा कर रहे हैं, बस उ चीज़ हैगी। तो देखो उस तो बाद तीन दी स्केयर गुणा एक दे नाल कर लो, तीन दी स्केयर नौ हुंदा है, नौ दी गुणा एक नाल कीती तां इत्थे नौ ही रह जाएगा। ठीक है, हुण इन्हां दा डबल कर देने गा, विचकार वाले दा डबल किया, इसका डबल किया छे, इसका डबल किया नौ, दा डबल किया तां अपने कोल इत्थे आ जाएगा 18। तो इत्थे उस तरह लाइन लगा लेनी हैगी अपने, तां कि इस दे विच अपनी उलझन ना पवे। 27 नूं इस तरह उतार लिया, 18 दे विच जदों आपां ने नौ जोड़े तां अपने कोल फिर 27 बन जाएगा। ठीक है, छे ते तीन नौ, इत्थे एक आ गया। तो देखो ये अपने कोल स्टेटमेंट आ गई एक तरह। 27 का आपने ए वाले 27 का 7 लिख लिया, तो आ वाला जिहड़ा 2 सीगा इसनूं इत्थे हासिल भेजता, चाहे उपर लिख लो चाहे नीचे, आपने जोड़ना सीगा 29 बना लो, इसका सारी दे विच जोड़ना है आपने। ठीक है, 29 बन गया, 29 दे विचों आपने 9 लिख लिया। ठीक है, आ वाला जिहड़ा 2 बच गया सीगा इसनूं फिर हासिल भेजता, तो इत्थे कितना बच गया अपने कोल 11, 11 का फिर एक लिख लिया, इसनूं उपर फिर भेजता, तो इत्थे अपने कोल 2 आ गया। देखो इसनूं एक दे नाल जोड़ता, इत्थे 2 बन जाएगा। 2197 अपना इसका आंसर होएगा इस सवाल का। ठीक है, जो आप इसनूं जोड़ के लिखांगे तो तुसीं दूजे तरीके दे नाल भी इसनूं कढ़ के देख सकते हो। उस तो बाद अगले सवाल के वल वधदे आं। अगे आपां ने सॉल्व करना है 42 का। ठीक है, जेकर तुहानूं पिछले दे विच नहीं समझ आया, कोई कमी लगती हुंदी है, तो अगली एग्जाम्पल दे विच उह समझ आ जाया करेगा। देखो अगली दे विच 42 का कढ़ना है आपां ने, 4 की क्यूब की अपने कोल, देखो 4 की क्यूब हुंदी हैगी 64। ठीक है, 4 की क्यूब आपां ने 64 लिख लिया। उस तो बाद 42 की सॉरी 2 की क्यूब कितना हुंदा हैगा 8, तो आपां ने 8 लिख लिया। 4 की स्केयर की, 4 की स्केयर हुंदी हैगी 16। ठीक है, गुणा करो 2 दे नाल, 16 दूना 32 हो जाएगा, तो इतने अपने 32 लिख लिया। हुण 4 की गुणा करो 2 की स्केयर के नाल, 2 की स्केयर 4 होंगे, 4 की 4 नाल गुणा की तो अपने कोल आ जाएगा 16, इतने लिख लिया अपने 16। हुण की करना गा, ए वाला अक्षर छड्ड देने गा, ए वाला अक्षर छड्ड के विचकारलियां का डबल करने गा, 16 का डबल किया 32 आ गया, 32 का डबल किया 64 आ गया, तो इन्हों का अपने जोड़ कर लेने गा, 8 इस तरह आ गया, 32 ते 16 48 हुंदा हैगा, तो 32 ते 64 8 9 98 हुंदा हैगा। ठीक है, तो इत्थों तक आपने कर लिया, सॉरी 96 6 हो गया, देखो 9 96 हुंदा हैगा, तो 64 आपने इस तरह लिख लिया। हुण देखो इस दे विचकार आपां लाइन लगा दो, इन्हां नूं बाउंड्री बना दो इन्हां दी,
तो हूँ अपने इसनों सोल्व करके नवी स्टेटमेंट बनानी हैगी। नवी किमें बनेगी, देखो अठ इस तरह लिख लिया अपने, ठीक है। उस तो बाद आ वाला अठ फिर लिख लिया क्योंकि हासिल तो कोई आया नहीं, पहला अखर लिख लिया। तो आ वाला जो चार बच गया सीगा इसनों हासिल भेजता इत्थे इत्थे, तां इह कितना बन गया अपने कोल 100, ठीक है। आ वाले 100 की आपने लिख ली 0, एक अखर लिखना होंगे, बाकी जिन्हें भी बचन उन्होंने हासिल भेज देने गा, तो इतने अपने 0 लिख ली। तो आ वाले 10 नूं आपने चौंट के नीचे भेजता, चौंट के 10 जोड़े तो 74 बन गया। हुण देखो अगे भेजन नूं तो कुछ बचा नहीं, तो आपने 74 उस तरह लिख दिता, तो यह अपना देखो आंसर बन गया 74088। तो इसनों तुसी चैक करके भी देख सकते हो, ये अपना आंसर सीगा। उस तो बाद देखो अगला सवाल, अगला सवाल तो हाडे अपने वास्ते हैगा, तुसी ने होमवर्क वास्ते हैगा, तुसी ने अपने आप सोल्व करना है। 74 की क्यूब पता करनी हैगी, तो इसका आंसर हैगा जो कमेंट बाक्स के देना है। जो तुम देखो कमेंट बाक्स के आंसर दोगे तो तुम ने नाल जरूर लिखना है कि तुम 74 की क्यूब का आंसर दे रहे हो, ता कि पता लग सके किस सवाल का आंसर दे रहे हो। उस तो बाद देखो अगे वधदे आ, तो चलती हुई क्लास में जरूर शेयर कर देने का, रिस्पोंस बहुत ही घट्टा देखने को मिल रहेगा, तो करके ही सोमवार तो शुक्रवार तक अपने क्लास कर दी कि रिस्पोंस घट आ रहा, नहीं तो आप सोमवार तो मतलब कि डेली क्लास लिया करनी सी। पर जो भी तुहाडा वधिया रिस्पोंस आने लग जाएगा, तुम शेयर कर लग गए, तो आप होर सबजैक्ट भी स्टार्ट कर देंगे। सो इस करके ही अजे अपने मैथ कल्ला मैथ का सब्जेक्ट स्टार्ट किया है, जो तुम वधिया रिस्पोंस देने लग गए, वधिया शेयर कर लग गए एक तरह, ठीक है। तो ग्रुपां दे विच जिन्ने भी तुहाडे कोल ग्रुप होंदे ने सारयां दे विच जरूर शेयर करने का, ते नाल ही देखो अपने दोस्तों दे नाल जरूर शेयर करया करो, ता कि उन्हां नूं भी फायदा हो सके इसका। तो देखो जदों भी वधिया मतलब कि रिस्पोंस तुहाडा मिलन लग गया, तो आपां होर सब्जेक्ट भी स्टार्ट कर लवेंगे, हो सके कि आपां इस नूं डेली ही कर दईए क्लास नूं। हुण आपां सोमवार तो शुक्रवार तुहाडे वास्ते लैके चल रहे एक बार, तो उस तों बाद देखो 103 दा कर लैंदे हांगे, 3 अक्खरां वाले दा। इस दे विच पहले दा देखो इसनों ए बी मतलब कि 10 नूं मूरला अखर नूं पहले नूं अलग मान लो, 10 हैगा 10 की क्यूब करो, इत्थे बन जाएगी अपने कोल 1000, 3 की क्यूब की आपने तो आ जाएगी अपने कोल 27। उस तो बाद पहले की स्केयर, पहले की स्केयर 100 होंदी है, 100 की 3 नाल गुणा की 300, उस तो बाद पहले की गुणा की 3 की स्केयर के नाल, 3 की स्केयर होंदी है अपनी 9, 9 की 10 नाल गुणा की तो अपने कोल बन गया 90। तो इन्हों का डबल कर देने का, इसका डबल किया 690, का डबल किया 180 आ गया। हुण आपां ने सिर्फ इन्हों का जोड़ ही करना है, कुछ नहीं करना होर, 27 आ गया। इस तरह 0 8 270, ठीक है, हाँ 270, तो इत्थे बन गया 900, इत्थे बन गया अपने कोल 1000, ठीक है। तो उस तो बाद देखो अपने किस तरह करने का, ये चीज़ बन गई अपने कोल, बाकी देखो उपर वाला तो हुण इन्हां दी तां जरूरत नहीं रही, आपां इत्थे सोल्व कर लैणगे इसनूं। आ तीन चीज़ां देखो अपने कोल बचियां, तीनों अलग अलग ने, ये चारों। तो देखो हुण आपां ने इसनूं सोल्व करना, 27 दा आपां ने लिख लिया 7, आ वाला जिहड़ा 2 सीगा इसनूं इत्थे भेजता हासल दे विच, चाहे उपर लिख लो, ये इत्थे लिख लो, तो यह 272 बन गया ना, 272 का 2 आपने लिख लिया, आ वाला जिहड़ा 27 बच गया, आ 27 नूं फिर हासिल दे विच भेजता, तो यह कितना बन गया 927, ठीक है। 927 दे विचों 7 आपने फिर लिख लिया, तो आ जिहड़ा 92 बच गया, आ 92 नूं आपने फिर अगे भेजता, तो देखो कितना बन गया 1092, 1092 नूं आपने इस दे नाल लिख लिया, तो यह अपना इसका आंसर बन गया इस सवाल का। 103 की जो तुम क्यूब करोगे तो तुहाडे सामने यो आंसर होएगा। तो तुम ने देखो 20 तक क्यूब याद कर लेनी है, 10 तक तुहानू लिखती, तो बाकी तो तुहानू जिहड़ा होएगा आपां टैलीग्राम चैनल के उत्ते लिख के तुहानू भेज देंगे, जिहड़ा इसका लिंक है टैलीग्राम चैनल का वो तुहानू डिस्क्रिप्शन बॉक्स के मिल जाएगा। ये सीगा देखो हुण तक क्यूब, तो उस तो बाद देखो आपां क्यूब रूट बारे करांगे। देखो पहला जिहड़ा स्केयर ते स्केयर रूट सीगा वो अपने अलग अलग क्लास के विच कीता सीगा, ते क्यूब ते क्यूब रूट चलो आपां इक्को क्लास के विच कर लैणेंगे। तो देखो इंट्रोडक्शन, जिमें कि तुहानू दस्सिया सीगा कि क्यूब की हुंदी हैगी, जिमें कि देखो क्यूब की हुंदी हैगी, जिमें कि 2 की घात 3 कीती तां अपने कोल 8 आ गया, ठीक है। तो जिहड़ा क्यूब रूट हुंदा हैगा 8 का क्यूब रूट होएगा अपना 2, मतलब कि देखो अगे समझो होर 27 लिख लिया, ठीक है। 27 का जेकर क्यूब रूट पूछा जाए, ठीक है, 27 का क्यूब रूट पूछा जाए
तो वह होंगे गा 3, जेकर 3 का क्यूब पूछा जाए वह होंगे गा 27। 3 का क्यूब मतलब कि 3 की घात 3, ठीक है। 27 का क्यूब मतलब कि इस तरह लग्या होएगा, ठीक है। जिहड़ा तां हुंदा हैगा स्केयर रूट कढ़ना होवे, स्केयर रूट तां उहदे विच सिर्फ ते सिर्फ इस तरह का लग जांदा हुंदा हैगा, ठीक है। जिवें कि अपने कोल होएगा 9 का, तां इस दे उपर ए लग्या होएगा, पर जदों आपां ने क्यूब रूट कढ़ना होवे तां इत्थे 3 होएगा, मतलब कि इस दे विच 2 छुपया होया हुंदा हैगा जदों आपां स्केयर रूट कढ़दे आ। तां तुसीं देखो समझ गए होवोंगे। उस तों बाद देखो सब तों पहलां एक चीज़ होर समझ लैणी हैगी तुसीं ने इत्थे इंट्रोडक्शन दे विच, चलो इत्थे समझो। इंट्रोडक्शन दे विच देखो तुसीं यूनिट डिजिट कीते सीगा आपां ने स्केयर रूट दे विच, जिवें कि देखो किस दी स्केयर करन ते किहड़ा आउंदा हैगा पिछला अक्षर, इस दे विच की होएगा। देखो जदों एक वाले दी स्केयर करांगे पिछला अक्षर एक ही होएगा, जदों एक दी क्यूब करांगे तां एक ही होएगा पिछे, ठीक है। 4 दी क्यूब करांगे पिछे 4, 5 दी क्यूब करांगे देखो पिछला अक्षर 5 आ रहेगा, इसे तरह 6 दी क्यूब करांगे 6 होएगा पिछे 8, ठीक है। 9 दी क्यूब करांगे 9, 0 वाले दी करांगे 0, ठीक है। तां देखो ये चीज़ां पिछले अक्षर सेम आ रहे हैं, तो सिर्फ इन दे विच फर्क हैगा। देखो 2 दी क्यूब करांगे 8 आएगा, 8 वाले दी क्यूब करांगे पिछे 2 आएगा, 7 वाले दी क्यूब करांगे 3 वाले दी क्यूब करांगे पिछे 7 आएगा, 7 वाले दी क्यूब करांगे पिछे 3 आएगा। इन्हां दा आपस दे विच रिलेशन हैगा, तां तुसीं ने इह ध्यान रख लैणा हैगा अपने वास्ते, ठीक है। उस तों बाद जो देखो जदों आपां इह सवाल आ गया अपने कोल 1728 दा, जां तुहानूं इस तरह भी लिखिया होया आ सकदा हैगा, इह चीज़ कुछ भी नहीं इत्थे दित्ती हो सकदी स्टेटमेंट दे विच, कुछ भी ना होवे जे तां तुहानूं मान लो इत्थे 1728 लिख के उपर 3 इस तरह लिखता, तां भी तुसीं ने समझ लेने कि असीं ने कणमूल पता करना हैगा जां क्यूब रूट पता करना है। तां 1728 दा किवें पता करांगे, 1728 लिख लैणा हैगा, ठीक है। पहलां आपां कल वाली क्लास दे विच पिछले 2 अक्षर लैंदे सी क्योंकि उसकी घात 2 सीगी, हुण घात 3 वाले तां पिछले 3 अक्षर लवांगे, तां पिछले 3 अक्षर लवांगे पिछे 8 हैगा, ठीक है। पिछे 8 हैगा, पिछे 8 देखो किहड़े वाले दे विच आउंदा हैगा, 2 वाले दे विच, तां इत्थे सिद्धा लिख लैणा हैगा पिछला अक्षर 2 होएगा, ठीक है। पिछला अक्षर 2 होएगा, तो बच गया अपने कोल आह वाला 1, जिहड़ा आह वाला 1 है किहड़ियां 2 क्यूबा दे विचकार आउंदा हैगा, देखो 1 ते 8 दे विचकार, 1 ते 8 दे विचकार, मान लो इत्थे 4 हुंदा तां भी आपां देखणा सीगा 1 ते 8 दे विचकार हैगा, 1 ते 8 दे विचकार होणा सीगा, ठीक है। 1 ते 8 दे विचकार हो सकदा हैगा जां फिर साम अक्षर सेम अक्षर आ सकदा हैगा, जिवें कि देखो 1 हैगा, 1 आ गया अपने कोल देखो, तां 1 किहदी एक की दी क्यूब करन ते आएगा, वह आए एक दे करन ते, तां अगला अक्षर 1 हो जाएगा, मतलब कि 12 दी जेकर आपने 3 कीता, 12 दी घात 3 कीता, 12 दी क्यूब कीती है, तां अपने कोल 1728 आ जाएगा, ते आपां पिछे करके भी आए हैं 12 वाला, ठीक है। उस तों बाद देखो अगे चलदे आ, अगे इस तां करने गा आपां कणमूल जां कह सकदे आ कि क्यूब रूट पता करने गा, ठीक है। तां देखो एक रिक्वेस्ट है कि चलदी हुई क्लास नूं जरूर शेयर करने गा, लाइक करने गा, ते नाल ही तुसीं ने नोट्स बनाउंदे चलणा हैगा, अपने दोस्तां दे नाल क्लास नूं जरूर शेयर करिया करो। तां देखो इस दे विच्चों ये चलो एक बार लिख लैने गे आपां, पिछले 3 अक्षर नेगे, 3 अक्षर लै लो, पिछे 8 हैगा, ठीक है। आपां नूं पता है जिहड़ा 8 होएगा किहड़े दे विच हैगा, 2 वाले दे विच, तां आपां ने 2 नूं इसे तरह लिख लैणा हैगा, 2 नूं लिख लिया तां अपने कोल की बच गया, आह वाला 10 बच गया, तां 10 किहड़ियां 2 क्यूबां दे विचकार आउंदा हैगा, देखो 8 ते 27 दे विचकार आउंदा हैगा, ठीक है। 8 ते 27 दे विचकार आउंदा हैगा, तां इहनां दे विच्चों छोटा लै लैणा हुंदा है आपां ने, जां तां छोटा लै लैणा हुंदा है जां जेकर सेम उही आ रहा होवे, जिवें कि देखो 1 सीगा ते 1 ही सीगा, तां उही लै लैणा हैगा। हुण इहनां दे विच्चों छोटा किहड़ा हैगा, 8 हैगा, 8 की दा हैगा, मतलब कि 8 हैगा जिहड़ा की दी क्यूब करन ते आ रहा, 2 दी क्यूब करन ते, ठीक है। तां 2 इस ते अग्गे आ जाएगा, इत्थे 2 पहलां आ रहा सीगा 2, इह तां इह इसदा आंसर आ गया अपना 22, ठीक है। जेकर समझ नहीं आया तो अगली एग्जाम्पल के समझ आ जाएगा। देखो पिछले 3 अक्षर लै लेने ने अपा ने, चलो एक बार लिख ही लें, ठीक है, ये लिख लिया। तो पिछले 3 अक्षर देखो उन्होंने पिछे पिछला अक्षर 7 आ रहेगा, ठीक है। तो आपने देखो 7 कितने आ रहेगा, पिछे 3 वाले तो आ रहेगा, तो आपने इतने 3 लिख लिया, इतों अपना आंसर स्टार्ट हो रहेगा। देखो 3 आपने लिख लिया, उस तो बाद देखो अगे 250 बच रहेगा, 250 किहड़ियां 2 क्यूबां दे विचकार आ रहेगा, देखो 250 आ रहेगा 216 ते 343 दे विचकार, 216 ते 343 दे विचकार आ रहा है,
216 ਤੇ 343 ਦੇ ਵਿਚਕਾਰੋਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਛੋਟਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈਗਾ 216 216 ਕਿਸ ਦੀ ਕਿਊਬ ਕਰਨ ਤੇ ਆਏਗਾ 6 ਦੀ ਕਿਊਬ ਕਰਨ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ 6 ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਖ ਲਓ ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਆਨਸਰ 63 ਹੋਏਗਾ ਆਪਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਸੌਖਾ ਸੀਗਾ ਇਹ ਸਵਾਲ ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਚਲੋ 12 ਵਾਲਾ ਇਹ ਛੋਟਾ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਬਾ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਸੋਲਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ 2 ਤੇ ਜਾਏਗਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਨੇ 3-3 ਵਾਲੇ ਦੇ ਬਣਾਏ ਸੀਗੇ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਚਲੋ ਹੋਰ ਛੋਟਾ ਲੈ ਲੈਣਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਖੋ 64 ਦਾ ਲੈ ਲਿਆ ਆਪਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ 64 ਦਾ ਲੈ ਲਿਆ ਪਿੱਛੇ 4 ਹੈਗਾ ਮਤਲਬ ਕਿ 2 ਦੇ ਪਹਾੜੇ 'ਚ ਜਾਏਗਾ 2 ਦੇ ਪਹਾੜੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਏਗਾ 32 ਫਿਰ 2 ਤੇ ਜਾਏਗਾ 16 ਆ ਜਾਏਗਾ 2 ਤੇ ਫਿਰ ਜਾਏਗਾ 8 ਆ ਜਾਏਗਾ ਫਿਰ 2 ਤੇ 4 ਫਿਰ 2 ਮਤਲਬ ਕਿ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ 2-2 ਦੇ ਜੋਟੇ ਬਣਾਏ ਸੀਗੇ ਹੁਣ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਦੇ ਬਣਾਉਣੇ ਨੇ 3-3 ਦੇ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਹ ਪਿਆ ਤਾਂ ਇੱਥੇ 2 ਲਿਖ ਲਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 2 ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ 2 ਆਪਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਲੈ ਲੈਣੇਗਾ ਠੀਕ ਹੈ 2 × 2 ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਜੋਟਾ ਤਾਂ 3 × 2 ਦਾ ਇਹ ਬਣ ਰਹੇਗਾ 2 ਲਿਖ ਲਿਆ ਇੱਕ ਜੋਟਾ ਨੀਚੇ ਬਣ ਰਹੇਗਾ 2 ਇਹ ਵੀ ਲਿਖ ਲਿਆ ਤਾਂ 2 2 2 ਵਾਰੀ ਬਣ ਗਿਆ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਣਾ ਕਰਕੇ 4 ਆ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਇਹ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹਾਂਗੇ ਅਤੇ ਮੇਨ ਤਰੀਕਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਟ੍ਰਿਕ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਇਹ ਬੈਸਟ ਹੈਗੀ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੌਣ ਕੌਣ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ ਦੇਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਕੱਢੀਏ ਇਸ ਸਵਾਲ ਦਾ ਦੇਖੋ 125 9 7 1 2 ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ 3 ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਅੰਡਰਲਾਈਨ ਕਰ ਲਓ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖੋ 2 ਕਿਸ ਦੇ ਬਾਰ ਆਉਂਦੇਗਾ 2 ਆਉਂਦੇਗਾ 8 ਤੇ ਦੇਖੋ 512 ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ 8 ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦੇਖੋ 1259 ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਚ ਗਿਆ ਤਾਂ ਦੇਖੋ 10 ਦੀ ਕਿਊਬ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 1000 ਹੁੰਦਾ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ 11 ਦੀ ਕਿਊਬ ਕਰੀਏ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ 1331 ਠੀਕ ਹੈ ਮਤਲਬ ਤੇ ਕਿ 10 ਅਤੇ 11 ਵਾਲੀ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਕਿਊਬਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆ ਰਿਹਾ ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਛੋਟੀ ਲੈਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਜਦੋਂ ਛੋਟੀ ਲੈਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਛੋਟੀ ਕਿਸ ਦੀ ਕਿਊਬ ਆਏਗੀ ਦੇਖੋ 1000 ਛੋਟਾ 1000 ਹੈ 1131 ਅਤੇ 1000 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਂ 1000 ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸ ਦੀ ਕਿਊਬ ਕਿਸ ਦਾ ਕਿਊਬ ਰੂਟ ਹੈਗਾ 1000 ਦਾ ਕਿਊਬ ਰੂਟ ਕੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਹ ਦੇਖੋ 10 ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ 10 ਲਿਖ ਲੈਣੇਗਾ ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਹੋਏਗਾ 108 108 ਦੀ 3 ਵਾਰ ਗੁਣਾ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹੀ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਏਗਾ ਸੋ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸੀ ਆਪਣੀ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੇਗਾ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰੀ ਬੈਚ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਪੇਪਰ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਪੇਪਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਆਏਗੀ ਕਲਾਸ ਤਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਨੋਟਸ ਬਣਾਉਂਦੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈਗਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੇ ਹੈ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਇਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਧੰਨਵਾਦ ਹੋਏਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਕਲਾਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲਾਸ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਰਹੇਗੀ